सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने सैमसंग डिवाइस में कीबोर्ड साउंड को कैसे ऑन या फिर ऑफ करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने सैमसंग डिवाइस की सेटिंग्स ओपन करना होगा। सेकेंड ऑप्शन आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर क्लिक करें। देन आपको स्क्रॉल करना है, उसके बाद सिस्टम साउंड वाइब्रेशन कंट्रोल पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेगा साउंड में सैमसंग कीबोर्ड का। अगर ये ऑफ है तो आप लोग इसको ऑन ऑफ, जो भी आपका सिस्टम रहता है, मतलब कि आपको कीबोर्ड साउंड चाहिए या फिर नहीं चाहिए, आप अपने हिसाब से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। और अगर वाइब्रेशन चाहिए तो इसे भी आप लोग ऑन ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल इस तरीके से आप जो है कीबोर्ड को साउंड को ऑन ऑफ कर सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।